ये सीलिंग फैन भरने वाली मशीन है, आप लोग देख सकते हैं ऐसी कुछ है। और हम लोग इससे मशीन से स्टेटर भरते हैं और ये कस्टमर को हम लोग पहुंचाते हैं। और आप लोग देख सकते हैं ऐसी मशीन है, 220 वोल्ट से चलती है। और ये हम लोग ऐसे पंखे भरते हैं, आप लोग देख सकते हैं ऐसे पंखे भरते हैं। स्टेटर ये भर चुके हैं और ये भरे हुए रखे हुए हैं और हम लोग इसमें लीड निकालते हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं और ये हम लोग ऐसी लीड निकालते हैं, एक 2 ब्लैक 2 रेड। और आप लोग देख सकते हैं और ये इसमें भर के मैंने बढ़िया से भर दिया है। सफाई आप लोग देख सकते हैं।